Okay, so in the previous class we were discussing about the cumulative damage. So what is cumulative damage? Can anyone explain? Yes, can anyone explain? Cumulative damage means when a mechanical component is subjected to different fluctuating stresses. You know, suppose the fluctuating stress at the first stage is sigma 1, at the second stage is sigma 2, so third stage is sigma 3. And let the time utilized for the first stage is 50%, for the second stage is 30%, third stage is 20%. So the total time for the component is utilized by different fluctuating stresses. These are the fluctuating, this is the stress amplitude. This is the stress amplitude. Stress amplitude, you already know what is sigma A. It is given by sigma max minus sigma min divided by 2. It is the ratio of the difference of the maximum stress and the minimum stress divided by 2. So this is the first stress amplitude for which the component is utilized for 50% of the total time. Similarly, this is the second stress amplitude. This is the time, third stress amplitude. Then what will be its total life? So let the number of cycles completed in the first case are small n1. Number of the cycles completed in second case are small n2 and n3. Okay, and let the life for this stress, only if only this stress is acting for all the time, then the life is n1. All the time. You know? If the stress is sigma 2, then life is n2, life is n3. So we have derived the minor equation in the previous class. So minor equation is given by alpha 1 divided by n1, alpha 2 divided by n2, alpha 3 divided by n3 is given by 1 by n. So, n1, n2, n3 are the individual lives when only one stress component is acting for all the time. And if all the three components are acting at different percentage of the time, you know, so alpha 1 is here 0.5, alpha 2 is 0.3, alpha 3 is 0.2. So, alpha 1, alpha 2, alpha 3 are 0.5, 0.3, 0.2 respectively. N1, n2, n3 let N1 is 1000 cycle, N2 is 1500 cycle, N3 is 2500 cycle, for example. So what will be the total life that can be found? The total life is N that can be found from the Miner's equation in the case of cumulative damage. So for by this equation in the previous class, we have solved a numerical. So this was the numerical. So this is sigma 1, sigma 2, sigma 3. This is alpha 1, alpha 2, alpha 3. Okay, so we have to calculate N. So the answer for the N is 62,723 cycles. You know, that we have done in the previous class. So till now we have studied the study of the reversed stresses. So what is the identification for the... So in the previous class, we have done the cumulative damage and we have already studied the reversed stresses. The identification for the reverse stresses is sigma mean is 0, but sigma A is existing. Okay, sigma A is existing. Now, in the today's class, we are going to study fluctuating stresses in which sigma M is not 0 and sigma A is also not 0. So we will take this study today. For the reverse stress, the sigma m is 0, sigma a is not 0. Sigma m is 0, sigma a is not 0. This is the case with the reverse stresses. So in the reverse stresses, only one parameter is the design parameter. Sigma a is the design parameter. But in this case, there are two design parameters. First design parameter is the mean stress. Second design parameter is the amplitude stress. Okay. So
here there are two stresses are the design parameters. So what will we do? We will take the x-axis and y-axis. On the first axis we will plot first parameter, that is sigma m, and on the second axis we will plot sigma a. ठीक है, because there are two design parameters. So on first axis we are plotting sigma a and second we are plotting sigma m and sigma a. So there are three criteria basically. One is the Goodman criteria. These are the name of the scientist. One is the Soderberg and one is the Gerber. These are the three main criteria which are used for the study of the fluctuating stresses in which sigma m, sigma a both are not zero. So as per the Goodman criteria, Goodman says that that first take a point SUT over here. So SUT is the parameter when only sigma m is acting on the component. Suppose sigma a is not acting. So sigma m is the design criteria. And under mean stress, the component will fail when its ultimate tensile stress reaches. So he marked a point SUT on the mean axis point. Similarly, suppose mean stress is not acting, only the sigma a is acting. Stress amplitude is acting, then component will fail under the fluctuating stresses. Reverse stresses, sigma m is 0 means it is the case of reverse stresses that we have studied previously. So in this case the design criteria is endurance limit. So he take one point SE on the y axis, or you can say this is the ordinate, SE on the ordinate and SUT on the abscissa. So as per Goodman criteria, he take two points, one point SUT on the abscissa, one point SE on the ordinate, and he joins both the points. So this line AB is the Goodman line. It is the Goodman line. ठीक है, तो Goodman ने ये बताया कि ये जो portion है below this line, this portion is the safe region and this line is acting as a border line. So this portion is the unsafe region. ठीक है, एक बार फिर से समझ लीजिए. Goodman ने क्या किया, दो एक्सिस प्लॉट किए. वन एक्सिस इज सिग्मा एम, ठीक है, वन एक्सिस इज सिग्मा एम, सेकंड एक्सिस सिग्मा ए. अब उसने कंडीशन लगा ली कि सपोज सिग्मा ए जीरो, तो उस केस में तो एक ही क्राइटेरिया रह जाएगा, है ना. तो उस क्राइटेरिया में कंपोनेंट कब फेल होगा, जब उसकी एसयूटी रीच कर जाएगी. तो उसने एक एसयूटी का पॉइंट मार्क किया. अब उसने सेकंड कंडीशन अज्यूम की रिवर्स, कि सपोज सिग्मा एम जीरो है और सिग्मा ए जीरो नहीं है. जब सिग्मा एम जीरो है इसका मतलब वो रिवर्स बेंडिंग का केस हो गया. रिवर्स बेंडिंग के केस में कंपोनेंट कब फेल होता है, जब उसकी एसी रीच हो जाती है, एंडोरेंस लिमिट रीच हो जाती है. तो उसने एक पॉइंट एसी मार्क कर लिया वाई एक्सिस पर, दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर दिया, जो लाइन मिली उसको उसने गुडमैन लाइन का नाम दे दिया, है ना, उसकी अपनी लाइन हो गई. उसने कहा कि द पोर्शन बिलो दिस लाइन इज द सेफ रीजन, द बिलो अबव दिस लाइन इज द अनसेफ रीजन. सो दिस इज द गुडमैन थ्योरी, है ना, फर्स्ट थ्योरी. सिमिलरली दूसरी थ्योरी की बात करते हैं, जरा सा सोडरबर्ग लाइन की बात करते हैं. तो मैं जरा सा इसकी पहले इन क्लियर करता हूं. तो सोडरबर्ग थ्योरी के केस में सोडरबर्ग ने क्या किया, अगेन उसने भी यही काम किया, दो एक्सिस ले लिए. फर्स्ट एक्सिस इज सिग्मा एम, सेकंड एक्सिस इज सिग्मा ए. एम फॉर मीन स्ट्रेस, ए फॉर स्ट्रेस एम्पलीट्यूड. ठीक है, सोडरबर्ग ने कहा कि सपोज सिग्मा ए इज नॉट एक्टिंग, सिग्मा ए इज जीरो, तो इन दैट केस द डिजाइन क्राइटेरिया क्या हो गया, सिग्मा एम हो गया. यदि सिग्मा ए जीरो है तो डिजाइन क्राइटेरिया क्या है, सिग्मा एम. तो सिग्मा एम के केस में कंपोनेंट कब फेल होता है, जब उसकी यील्ड पॉइंट रीच कर जाती है. तो उसने एक पॉइंट मार्क कर दिया एस वाई टी. ठीक है, गुडमैन ने कौन सा पॉइंट मार्क किया था, गुडमैन ने एस यू टी पॉइंट मार्क किया था, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस. सोडरबर्ग थ्योरी में सोडरबर्ग साइंटिस्ट ने कौन सा पॉइंट प्लॉट किया,
उसने यील्ड पॉइंट को डिजाइन पैरामीटर मानकर एसवाईटी प्लॉट किया ऑन द एक्सिस। और दूसरा केस सेम था, तो दूसरे केस में उसने माना कि मान लो सिग्मा एम जीरो है, सिग्मा एम जीरो है मतलब ये रिवर्स बेंडिंग का केस है, रिवर्स बेंडिंग का केस है मतलब डिजाइन क्राइटेरिया क्या है ऐसी है। तो दूसरा पॉइंट एंडोरेंस लिमिट था, गुडमैन लाइन के केस में भी एंडोरेंस लिमिट था, सोडरबर्ग के केस में भी एंडोरेंस लिमिट है, ठीक है। एफसीसा का पॉइंट चेंज हो गया, ये पॉइंट गुडमैन के केस में एसयूटी था, सोडरबर्ग के केस में एसवाईटी है। तो इन दोनों को उसने ज्वाइन कर दिया, ज्वाइन करने के बाद उसने बोला दिस इज द सोडरबर्ग लाइन, दिस इज द सोडरबर्ग लाइन। साइंटिस्ट के नाम से ही लाइनों के नाम पड़ गए, तो गुडमैन के केस में गुडमैन लाइन हो गई, सोडरबर्ग के केस में सोडरबर्ग लाइन हो गई, ठीक है। अब इस सोडरबर्ग लाइन को डिफाइन कैसे कर सकते हैं, हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, सोडरबर्ग लाइन इज अ लाइन विच जॉइंस एसी ऑन द ऑर्डिनेट टू द एसवाईटी ऑन एब्सिसा, ना। सोडरबर्ग लाइन इज अ लाइन विच जॉइंस एसी ऑन द ऑर्डिनेट टू द एसवाईटी ऑन एब्सिसा, है ना। और ये बॉर्डर लाइन है, तो इस बॉर्डर लाइन से जो नीचे का पोर्शन है दैट इज द सेफ रीजन, दिस इज द सेफ रीजन, और जो बाहर का पोर्शन है वो क्या है अनसेफ रीजन, ठीक है। तो गुडमैन और सोडरबर्ग की थ्योरी लगभग एक जैसी है, केवल उनके एब्सिसा के पॉइंट डिफर करते हैं, है ना। ऑर्डिनेट के पॉइंट दोनों के सेम है, एब्सिसा के पॉइंट डिफर करते हैं। गुडमैन के केस में एब्सिसा पे एसयूटी पॉइंट बॉर्डर लाइन पे लिया गया है और एसवाईटी सोडरबर्ग के केस में, ठीक है। तो ये दो थ्योरी मैंने आपको एक्सप्लेन की। अब मैं आपको एक तीसरी थ्योरी एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है, उसको भी आप ध्यान से देखिएगा। थर्ड थ्योरी का नाम है गर्बर थ्योरी, द नेम ऑफ द थ्योरी इज गर्बर थ्योरी। और ये तीनों थ्योरी फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेसेस को ही डील कर रही हैं। किसको डील कर रही हैं? फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेसेस, रिवर्स स्ट्रेसेस को डील नहीं कर रही हैं, है ना। रिवर्स स्ट्रेस की स्टडी हम लोग पढ़ चुके हैं, उसमें सिग्मा एम ऑलरेडी जीरो होता है, तो केवल डिजाइन क्राइटेरिया ऐसी होता है, ठीक है। लेकिन यहां पर दो डिजाइन क्राइटेरिया है, एक सिग्मा एम और एक सिग्मा ए। तो अब गर्बर थ्योरी के केस में देखिए, फिर से उसने वही काम किया, दो एक्सिस ले लिए, एक एक्सिस सिग्मा एम ले लिया, सेकंड एक्सिस सिग्मा ए ले लिया, एज यूजुअल, जैसे कि गुडमैन ने लिया, जैसा कि सोडरबर्ग ने लिया, नो डिफरेंस। अब उसने कहा कि सिग्मा एम के केस में कंपोनेंट कब फेल होता है, मान लो केवल सिग्मा ए एक्ट नहीं कर रहा है, ये अज्यूम कर लिया कि सिग्मा ए इज नॉट एक्टिंग, ओनली सिग्मा एम इज एक्टिंग, तो उस केस में कंपोनेंट कब फेल होगा, जब कंपोनेंट की एसयूटी रीच कर जाएगी। यही तो गुडमैन ने भी कहा था, यही गर्बर ने भी कहा, है ना। गर्बर भी यही कह रहा है कि एसयूटी रीच कर जाएगी तो कंपोनेंट फेल हो जाएगा। तो एक पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। सेकंड केस में उसने फिर कहा कि जब सिग्मा एम जीरो होगा तो ये रिवर्स बेंडिंग का केस हो जाएगा, इट विल बी द केस ऑफ रिवर्स बेंडिंग, इन द केस ऑफ रिवर्स बेंडिंग द कंपोनेंट विल फेल व्हेन इट्स एंड्योरेंस लिमिट इज रीच्ड। ये दोनों पॉइंट आ गए, तो ये दोनों पॉइंट गुडमैन में भी आए थे, गर्बर थ्योरी में भी आ गए, है ना। अब गर्बर ने क्या किया, इन दोनों पॉइंटों को एक लाइन से ज्वाइन नहीं किया, उसने इन दोनों पॉइंटों को एक पैराबोला के थ्रू ज्वाइन किया। हल्का सा डिफरेंस है ना, गुडमैन ने इन दोनों पॉइंट्स को एक लाइन से ज्वाइन किया था और उस लाइन का नाम उसने कहा था गुडमैन लाइन, है ना। तो गुडमैन लाइन को कैसे डिफाइन कर सकते हो, गुडमैन लाइन इज ए लाइन विच जॉइंस एसी ऑन द ऑर्डिनेट टू द एसयूटी ऑन द एब्सिसा, ठीक है। अब ये क्या है, गर्बर पैराबोला, इस पैराबोला को गर्बर ने नाम दे दिया गर्बर पैराबोला, ठीक है। तो गर्बर पैराबोला कैसे डिफाइन कर सकते हैं, गर्बर पैराबोला इज ए पैराबोला विच जॉइंस और विच पासेस थ्रू द एसी ऑन द ऑर्डिनेट एंड एसयूटी ऑन एब्सिसा। तो तीनों लाइन की डेफिनेशन बहुत ईजी है, कभी कभी इंटरव्यूज में पूछ लेते हैं, है ना, सामने बैठे हैं तो आपसे पूछ लिया जाएगा व्हाट इज गुडमैन लाइन, है ना। तो आप सिंपली बता दीजिए इट इज ए लाइन विच जॉइंस एसी ऑन द ऑर्डिनेट टू द एसयूटी ऑन एब्सिसा, है ना। सिमिलरली सोडरबर्ग को डिफाइन कर सकते हैं, सिमिलरली गर्बर पैराबोला को डिफाइन कर सकते हैं। तो अब ये गर्बर पैराबोला इट इज द बॉर्डर पैराबोला, है ना, द पोर्सन बिलो दिस पैराबोला, दिस पोर्सन इट इज द सेफ रीजन अकॉर्डिंग फॉर द डिजाइन केस, एंड दिस विल बी द अनसेफ रीजन, दिस विल बी द अनसेफ रीजन। तो मैंने आपको तीन थ्योरी बताई हैं, एक थ्योरी का नाम है गुडमैन,
एक थ्योरी का नाम है सोडरबर्ग और थर्ड थ्योरी का नाम है गर्बर। ये दोनों थ्योरी जो पहली वाली थ्योरी है ये लीनियर थ्योरीज कहलाती हैं। दीज आर लीनियर थ्योरीज, है ना, क्योंकि इन थ्योरीज ने दोनों पॉइंट्स को लाइन के थ्रू ज्वाइन किया है ना। एक लाइन आपको बॉर्डर लाइन मिल रही है, गर्बर के केस में पैराबोला मिल रहा है, ठीक है। तो ये आपकी जो है क्वाड्रेटिक थ्योरी कहलाती है, इट इज नॉन लीनियर थ्योरी, है ना, इट इज बेसिकली नॉन लीनियर थ्योरी, ठीक है। अब एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट से जब हम कंपेयर करते हैं, ठीक है, मान लीजिए हम अब एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट से कंपेयर करें, तो इसके लिए आप स्लाइड देखिए जरा सामने वाली, है ना, गुडबैंक सोडरबर्ग लाइंस एंड गर्बर पैराबोला, इस फिगर को देखिए। अब इस फिगर में ये पॉइंट आपका एसी है और ये वाला पॉइंट आपका कौन सा है, एस वाई टी है। तो ये कौन सी लाइन हो गई, सोडरबर्ग लाइन हो गई। देखो तो ये वाली जो लाइन है ये सोडरबर्ग लाइन है, ठीक है। एसी को यदि हम एसयूटी से ज्वाइन करेंगे तो ये वाली लाइन कौन सी लाइन है, गुडमैन लाइन है। एसी और एसयूटी के बीच में यदि हम पैराबोला ड्रॉ करेंगे, है ना, दिस इज दिस वन, सो दिस इज ए गर्बर पैराबोला, है ना, गर्बर लाइन लिखा हुआ है यहाँ पे, बट इट विल बी गर्बर पैराबोला बिकॉज इट इज नॉट ए लाइन, है ना, इट इज गर्बर पैराबोला। सो सोडरबर्ग लाइन, गुडमैन लाइन, ये तीनों हमने एक ही डायग्राम में शो किए हैं आपको, है ना, वी हैव शोन दिस इन वन लाइन, वन डायग्राम। तो अब इस पर्टिकुलर केस में आप देखें कि कुछ डॉट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, है ना, दिस इज द डॉट, दिस इज द डॉट, है ना, ये सब क्या है, फेलर पॉइंट्स हैं। तो ये सब एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स हैं, ध्यान से देखिएगा, ये सब क्या है, एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स हैं। मतलब किसी मैकेनिकल कंपोनेंट पे फेलर कब हुआ, तो उस पॉइंट को हमने प्लॉट किया है। तो फेलर मान लो इस पॉइंट पर फेलर हुआ, ये वाला डॉट ले लो, मान लो इस डॉट के लिए ये हमारा क्या था, एम्पलीट्यूड स्ट्रेस था, और इस डॉट के लिए यदि आप एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये हमारा कौन सा था, मीन स्ट्रेस था। तो इस डॉट के लिए मीन स्ट्रेस काफी कम है लेकिन एम्पलीट्यूड स्ट्रेस ज्यादा है। इस वाले फेलर पॉइंट के लिए एम्पलीट्यूड स्ट्रेस थोड़ा सा कम हो गया है, मीन स्ट्रेस थोड़ा सा बढ़ गया है, ज्यादा बढ़ गया है। इस वाले फेलर पॉइंट्स पे एम्पलीट्यूड स्ट्रेस कम है, मीन स्ट्रेस ज्यादा है, है ना। सिमिलरली इस पॉइंट पे एम्पलीट्यूड और कम है, मीन स्ट्रेस और ज्यादा है। यदि इस वाले पॉइंट पे आप बात करेंगे तो एम्पलीट्यूड स्ट्रेस कम है, मीन स्ट्रेस काफी ज्यादा है, एसयूटी के लगभग बराबर है, है ना। तो ये जो डॉट्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये सब फेलर पॉइंट्स हैं, और ये कॉम्बिनेशन इन पे हर एक पॉइंट पे कॉम्बिनेशन ऑफ द स्ट्रेस है ना, एक एम्पलीट्यूड स्ट्रेस है और एक मीन स्ट्रेस है, तो उनका कॉम्बिनेशन है। तो ये हमें एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स मिले। तो अब हम तीनों थ्योरीज को देखें कि कौन सी थ्योरी एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स को ज्यादा ओबे कर रही है ना, ज्यादा अच्छी तरह सेटिस्फाई कर रही है। तो आप देखें कि जो फेलर पॉइंट्स हैं वो सब गर्बर पैराबोला के आसपास हैं, मतलब गर्बर पैराबोला से ज्यादा नजदीक है ना। आप देख पा रहे होंगे कि ये जो फेलर पॉइंट्स हैं ये गर्बर पैराबोला के ज्यादा नजदीक हैं। तो फिगर को देखकर हमें ऐसा लगता है कि गर्बर थ्योरी इज द बेस्ट फिट एज पर द एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स। सो गर्बर थ्योरी इज द बेस्ट फिट, ठीक है। अब गर्बर के बाद यदि गुडमैन लाइन से कंपेयर करें तो गुडमैन थ्योरी पैराबोला के अंदर है ना, गुडमैन लाइन का जो पोर्शन है वो पैराबोला के पोर्शन के बिल्कुल अंदर है। तो आप देखें कि पैराबोला के नीचे जो एरिया है ना, मैं इसको जरा सा इंक क्लियर करके दिखाता हूं। तो गर्बर पैराबोला के केस में जो सेफ रीजन है, तो मैं कह सकता हूं देखो गर्बर पैराबोला के केस में ये कंप्लीट सेफ रीजन है, दिस इज द सेफ रीजन। गुडमैन लाइन के केस में देखें तो सेफ रीजन थोड़ा सा कम हो गया है ना। आप इस वाले पोर्शन को देखिए, यदि ये वाला पोर्शन इसमें से बाहर कर दिया जाए, है ना, तो गुडमैन लाइन का सेफ रीजन आ जाएगा। तो इसका मतलब गर्बर का सेफ रीजन गुडमैन के सेफ रीजन से ज्यादा बड़ा है, ठीक है। सिमिलरली सोडरबर्ग का जो सेफ रीजन है वो गुडमैन के सेफ रीजन से भी छोटा है। तो यदि हम सेफ रीजन की बात करें तो सोडरबर्ग लाइन जो है ना, सोडरबर्ग लाइन है ना, इज मोर सेफ, सोडरबर्ग लाइन इज मोर सेफ एज कंपेयर टू गुडमैन लाइन,
ये फिगर से कह सकते हो कि नहीं, क्योंकि उसका सेफ रीजन छोटा है एज कंपेयर टू गुडमैन लाइन या गर्वर पैराबोला। तो सबसे बड़ा जो सेफ रीजन है वो किसका है? गर्वर पैराबोला का सेफ रीजन सबसे बड़ा है, ठीक है। तो अब ये डिजाइन के डिजाइनर के ऊपर डिपेंड करता है ना, सिचुएशन को देखकर कि वो कौन सी वाली थ्योरी का यूज करे, है ना, सोडरबर्ग थ्योरी का यूज करे, गुडमैन का यूज करे या गर्वर का यूज करे, है ना। यदि कॉम्प्लेक्सिटी के बेस पर देखें तो कॉम्प्लेक्सिटी के बेस पर गर्वर थ्योरी थोड़ा सा ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि इसके अंदर पैराबोला बन रहा है, आपकी जो कैलकुलेशंस होंगी वो लीनियर थ्योरीज के मुकाबले नॉन लीनियर थ्योरीज में थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स होंगे। तो यदि कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो गर्वर थ्योरी इज कॉम्प्लेक्स, है ना, बट एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स को सबसे ज्यादा ओबे ये कर रही है, है ना, सबसे ज्यादा ओबे ये कर रही है। तो आप देख रहे हैं कि कुछ पॉइंट, ज्यादातर पॉइंट्स तो गर्वर पैराबोला से बाहर आ रहे हैं और कुछ फेलर पॉइंट्स ऐसे भी आपको दिख रहे हैं जो गर्वर पैराबोला के अंदर आ रहे हैं। जैसे ये वाले पॉइंट को देखिए, ये पॉइंट गर्वर पैराबोला के अंदर आ रहा है लेकिन गुडमैन लाइन के बाहर आ रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए आप इस पॉइंट पर डिजाइन करेंगे तो आपका कंपोनेंट फेल हो जाएगा, लेकिन गर्वर पैराबोला के अकॉर्डिंग ये सेफ पॉइंट है। मेरी बात समझ रहे हैं आप कि गर्वर पैराबोला के अकॉर्डिंग तो ये वाला पॉइंट सेफ रीजन में होना चाहिए, लेकिन इस पॉइंट पर फेलर हो गया एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग। तो इसका मतलब तीनों थ्योरी में से हर थ्योरी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, कुछ ना कुछ उसके एडवांटेज हैं। तो यदि आप गुडमैन के अकॉर्डिंग कंपेयर करें तो गुडमैन थ्योरी के ज्यादा सारे के सारे फेलर पॉइंट्स गुडमैन थ्योरी के सेफ रीजन से बाहर हैं, ठीक है। गर्वर पैराबोला में क्या हो रहा है, कुछ पॉइंट सेफ रीजन के अंदर आ गए, कुछ पॉइंट सेफ रीजन के बाहर आ गए। तो इसका मतलब गर्वर पैराबोला रिस्की है, डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से गर्वर पैराबोला क्या है, रिस्की है, है ना। कुछ पॉइंट्स पर फेल हो रहा है, कुछ पॉइंट्स पर फेल नहीं हो रहा है। और गुडमैन लाइन के अकॉर्डिंग यदि आप देखें तो सारे के सारे फेलर पॉइंट्स उस लाइन से बाहर हैं, सेफ रीजन से बाहर हैं। इसका मतलब गुडमैन लाइन इज मोर सेफ एज पर द डिजाइन, है ना। तो डिजाइनर अगर गुडमैन लाइन को यूज करेगा तो 100% गारंटी दे सकता है कि हाँ भाई मेरी डिजाइन 100% सेफ है, ठीक है। अब सोडरबर्ग लाइन की बात करें तो सोडरबर्ग लाइन का में भी आप गारंटी दे सकते हैं कि ये 100% सेफ है, बट सोडरबर्ग लाइन के केस में आपका फैक्टर ऑफ सेफ्टी, या आप ये कहें कि आपका सेफ रीजन रिड्यूस हो गया है, है ना, सेफ रीजन रिड्यूस होने की वजह से आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट बढ़ जाएगी, है ना, क्योंकि आप ज्यादा सेफ हो गए, ज्यादा सेफ मतलब इतनी सेफ्टी की जरूरत नहीं है और आप ज्यादा सेफ हो गए। जब आप ज्यादा सेफ हो गए इसका मतलब आप प्रोडक्ट की कॉस्ट को कुछ बढ़ा रहे हैं। तो अब आप एज ए डिजाइनर सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको देखना है कि विच थ्योरी विल गिव यू द बेस्ट रिजल्ट इन विच सिचुएशन। तो ज्यादातर ये देखा जाता है कि गुडमैन थ्योरी बेस्ट सुटेबल होती है, तो मोस्ट ऑफ द न्यूमेरिकल्स में जब हम सॉल्व करते हैं तो गुडमैन थ्योरी का इस्तेमाल करते हैं, है ना। बट क्वेश्चन किसी भी थ्योरी पे आ सकता है, और यदि क्वेश्चन में मेंशन है कि सॉल्व दिस प्रॉब्लम अकॉर्डिंग टू सोडरबर्ग थ्योरी, then you have to go as per the Soderbergh, है ना? If there is nothing mentioned in the question, then you will decide, you will select a theory from all these three theories, है ना? तो यदि आपको less complexity पर रहना है तो आप गर्वर को छोड़ दीजिए, गुडमैन सेलेक्ट कर लीजिए, है ना। आपको बहुत ज्यादा सेफ रहना है, कॉस्ट की दिक्कत नहीं है, तो आप Soderbergh चूज कर सकते हैं। तो मैंने आपको sufficient input दे दिया है कि ये तीनों theories में किस वक्त आपको कैसे कैसे करना है, ठीक है। तो अब मैं जरा सा आगे चल रहा हूं, ठीक है। ये डायग्राम भी आप समझ जाएंगे यार बड़े आराम से, है ना। एक बार मैं इसको जरा स्टॉप शेयर करके दोबारा से शेयर करता हूँ, है ना। और आप सब लोग अनम्यूटेड हैं क्या? फिलहाल सब अनम्यूटेड हैं, मैं एक दो को अनम्यूट कर देता हूँ, सब म्यूटेड हैं फिलहाल, है ना। सिद्धार्थ सक्सेना सुन पा रहे हैं क्या मुझे? चलिए फिलहाल सबको पावर दे देता हूं फिलहाल, है ना।
हाँ जी, अनम्यूट हो सकते हैं अब आप जरा। संदीप राजपूत अनम्यूट होने की कोशिश कर लिया। जरा बताइए, जो मैंने आपको 3 थ्योरीज बताई हैं, क्या आप उसे समझ पाए हैं? कोई क्वेरी है तो प्लीज डिस्कस कर लीजिए आप सब लोग। राहुल, यस सर, हाँ, ये 3 थ्योरी जो मैंने आपको जो एक्सप्लेन की हैं, क्या ये आपको क्लियर है न्यूमेरिकल पे जाने से पहले? सर जो SYT और SUT लिया है, ये एक्सपेरिमेंटल लिया है सर? जो भी साइंटिस्ट थे या फिर ऐसे ही लिया गया है सर? और ये वाली जो लाइन थी, ये भी सर कोई इक्वेशन होती है इनकी, या पर्टिकुलर या फिर एक्सपेरिमेंटल है सर ये? नहीं, एक्सपेरिमेंटल नहीं है। मैं जरा सा शेयर कर लेता हूँ अभी, पीपीटी शेयर करता हूँ मैं दोबारा से, और फिर आपको बताता हूँ इसके बारे में। देखो, मान लीजिए हम सबसे पहले बात करें सोडर वर्क लाइन की, है ना? तो देखो, कंपोनेंट फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेस में, कंपोनेंट इज अंडर फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेसेस, ठीक है? अब फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेसेस का मतलब है कि उसके ऊपर 50 MPa का भी स्ट्रेस आ रहा है ना, और 200 MPa का भी स्ट्रेस आ रहा है। मान लो ये रेंज है, 50 MPa से लेके 200 MPa के बीच में रेंज है, ठीक है? तो ये हमारा 200 MPa क्या हो गया, सिग्मा मैक्स हो गया, और 50 MPa क्या हो गया, हमारा सिग्मा मिन हो गया, ठीक है? अब ये मिनिमम वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू, तो आप मीन वैल्यू तो निकाल ही सकते हो। कितनी हो गई, 200 + 50/2, है ना? 200 + 50/2 तो कितनी हो गई, 125 MPa हो गई। सिमिलरली स्ट्रेस एम्पलीट्यूड आप निकाल सकते हो, 200 - 50/2, है ना? तो 200 - 50 150, 150/2 75 MPa हो गया, ठीक है? तो आपका ये केस है, सिग्मा एम कितना है, 125 है, और सिग्मा ए आपका 75, ठीक है? अब ये सिग्मा एम जो है, ये मीन स्ट्रेस है, तो ये एक तरह से ये मान लो कि ये स्टैटिक कंडीशन वाला केस है। मान लीजिए सिग्मा एम ना होता, है ना, सोडर वर्क ने क्या सोचा, यदि सिग्मा एम ना होता तो उस केस में कंपोनेंट सिग्मा ए की वजह से फेल होता है, और सिग्मा ए की वजह से फेल होने में क्राइटेरिया क्या रहता है, एंड्योरेंस लिमिट होती है, तो उसको ये वाला पॉइंट मिला। ये सोच है थ्योरी की, है ना, कि सिग्मा ए ही यदि एक्ट होता, सिग्मा एम तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या है, 0, SE, तो इस पॉइंट के लिए सिग्मा एम क्या है, 0 है ना, और एंड्योरेंस लिमिट कितनी है, SE। तो यदि सिग्मा एम 0 है तो कंपोनेंट एंड्योरेंस लिमिट पर फेल होता है, तो एक पॉइंट ये मिल गया। कोई एक्सपेरिमेंट नहीं है, सिर्फ सोच है, ठीक है? उसके बाद उसने इधर सोचा कि यदि सिग्मा ए ना होता, है ना, सिग्मा ए ना होता तो कंपोनेंट सिग्मा एम में, स्टैटिक थ्योरी जो पढ़ी है हमने, फिलर थ्योरी, तो स्टैटिक केस में कंपोनेंट कब फेल होता है, जब कंपोनेंट की यील्ड लिमिट हमको रीच कर जाती है ना। स्टैटिक केस में कंपोनेंट कब फेल होता है, जब हमें मटेरियल की यील्ड लिमिट रीच कर जाती है। तो इस सोच के साथ उसको ये वाला पॉइंट मिला, नो एक्सपेरिमेंट, है ना? तो अब इन दोनों पॉइंटों को उसने ज्वाइन कर दिया तो एक लाइन मिल गई। उस लाइन से नीचे वाला पोर्शन उसने बोला ये सेफ रीजन है, और इससे आगे वाला पोर्शन है वो अनसेफ रीजन। अब इस लाइन पे बहुत सारे पॉइंट हो गए, ये वाला पॉइंट हो गया। अब इस पॉइंट के लिए सिग्मा ए एसी से कम है, सिग्मा एम कितना है ना, तो ये सारे पॉइंट सेफ हैं, ये पॉइंट सेफ है, ये पॉइंट सेफ है, ये इस लाइन पर जितने भी पॉइंट हैं वो सब उसने थ्योरेटिकली ये बताया कि ये पॉइंट सेफ होने चाहिए। ये थ्योरेटिकली उसकी सोच है ना। और ये जो सर्किल देख रहे हो आप, बड़े बड़े सर्किल, ये एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स हैं कि पॉइंट कब फेल हुआ, है ना? तो फेलर पॉइंट ये मिला, ये मिला, ये मिला, ये मिला, तो सोडर वर्क से सारे पॉइंट्स बाहर मिले। सोडर वर्क के सेफ रीजन से जो बाहर थे वो फेल हुए, सोडर वर्क के सेफ रीजन के अंदर के सारे पॉइंट सेफ है, ठीक है? तो उसने एक थ्योरी बना दी अपनी कि सोडर वर्क लाइन ड्रॉ करिए, और एज ए डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको उसके अंदर डिजाइनिंग करनी है तो आपकी डिजाइन सेफ रहेगी, है ना? उसने एक क्राइटेरिया दे दिया, एक थ्योरी दे दी, ठीक है? तो SYT स्टैटिक थ्योरी से पॉइंट मिला, और SE जो है वो रिवर्स बेंडिंग से पॉइंट मिला। तो स्टैटिक थ्योरी और रिवर्स बेंडिंग थ्योरी दोनों को कंबाइंड कर दिया, तब सोडर वर्क थ्योरी बनी। मेरे ख्याल से अब क्लियर हो गया होगा आपको, है ना?
किन्ने पूछा था? यस सर। ठीक है, तो इसी प्रकार गुडमैन थ्योरी की अलग सोच है, उसने क्या कहा, उसने भी यही सब सोच की, केवल पॉइंट थोड़ा सा चेंज हो गया। एस वाई टी की जगह उसने कहा कि कंपोनेंट कब फेल होगा, जब उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ रीच कर जाएगी। तो अब देखो, ब्रिटल मटेरियल होता है तो डिजाइन क्राइटेरिया जनरली क्या होता था, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस होता था। डक्टाइल मटेरियल होता था तो डिजाइन क्राइटेरिया क्या होता था, एस वाई टी होता था। तो हम कह सकते हैं कि सोलडर वर्क थ्योरी कैन बी यूटिलाइज फॉर द डक्टाइल मटेरियल, है ना। एस वाई टी जो क्राइटेरिया है वो डक्टाइल मटेरियल के लिए हम लोग जनरली यूज करते हैं। गुडमैन थ्योरी जो है वो ब्रिटल मटेरियल के लिए, कह सकते हैं कि एसयूटी पॉइंट को लिया है तो ये ब्रिटल मटेरियल के लिए लास्ट पॉइंट होता है। ठीक है, तो लोगों ने अपनी अपनी अलग थ्योरिया, नहीं कोई जरूरी नहीं है कि ये तीन थ्योरी हो। ये तीन थ्योरी तो हम आपको स्टडी करा रहे हैं कि ये बाकी सबसे थोड़ा सा अच्छे रिजल्ट दे रही है। इसके अलावा और भी लोगों ने बहुत कुछ सोचा, और किसी ने पैराबोला बना दिया, किसी ने क्यूबिक कर्व बना दिया, किसी ने लाइन बना दी, किसी ने पॉइंट चेंज, किसी ने यील्ड पॉइंट ही ले लिया, है ना। जैसे उसने एक्स एक्सिस पे भी यील्ड पॉइंट ले लिया, वाई एक्सिस पे भी यील्ड पॉइंट ले लिया, एक ये भी थ्योरी हो सकती है ना। एस वाई टी इधर भी ले लिया, एस वाई टी इधर भी ले लिया, दोनों को ज्वाइन कर दिया, तो अभी एक लाइन मिल जाएगी आपको। इस लाइन को उन्होंने नाम दे दिया ITJ यील्ड लाइन, तो ये यील्ड लाइन थ्योरी हो गई। मतलब बहुत सारी थ्योरीज हैं, लेकिन कौन सी थ्योरी को आप सही मानेंगे? जो थ्योरी एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट से मैच खा जाए, है ना, उसी थ्योरी को ज्यादा वैल्यू मिलेगी, वही थ्योरी ज्यादा सक्सेस होगी, वही जो थ्योरी डिजाइन में यूज होगी। तो मेनली ये तीनों थ्योरीज कुछ अच्छी थ्योरीज हैं और डिजाइन में यूज होती हैं, है ना, डक्टाइल मटेरियल के लिए, ब्रिटल मटेरियल के लिए, गर्वर पैराबोला। यदि आपका बजट बिल्कुल टाइट है ना, तो गर्वर पैराबोला से अच्छी कोई थ्योरी नहीं है, है ना। गर्वर पैराबोला बिल्कुल बाउंड्री पर है, जहां पर फेलर पॉइंट्स हैं उससे बिल्कुल बाउंड्री पर डिजाइन कर रहा है ना। गुडमैन लाइन अंदर है, और देखो कुछ फेलर पॉइंट्स गुडमैन लाइन के अंदर भी आ रहे हैं, आप देख रहे हैं, कुछ फेलर पॉइंट्स गुडमैन लाइन के अंदर भी आ रहे हैं। इसका मतलब गुडमैन लाइन भी 100% गारंटी नहीं दे सकती है कि ये थ्योरी सेफ होगी, लेकिन सोलडरवर्क लाइन 100% गारंटी दे सकती है, है ना। अब इस पॉइंट के बारे में आप क्या कहेंगे? इस पॉइंट पर देखो, इस पॉइंट के लिए अगर आप एम्पलीट्यूड स्ट्रेस देखें तो काफी कम है। एम्पलीट्यूड स्ट्रेस वाई एक्सिस पे देखिए तो सिग्मा ए इसके लिए, इस पॉइंट के लिए बहुत ही कम है, ठीक है। लेकिन इस पॉइंट के लिए जो सिग्मा एम है वो सिग्मा एम एस वाई टी से ज्यादा है, तो यदि डक्टाइल मटेरियल हुआ तो वो तो यहाँ पे फेल हो जाएगा, है ना। और गुडमैन थ्योरी कहती है कि वो एसयूटी तक फेल नहीं होगा, तो यहाँ पर गुडमैन थ्योरी ये रॉन्ग रिजल्ट देगी, ये दिस इज द रॉन्ग रिजल्ट एज पर दी गुडमैन थ्योरी, ठीक है। तो ये तीन थ्योरीज हैं और सब अपनी अपनी सोच से डेवलप हुई हैं, और उन थ्योरीज को फिर ये जो सर्कुलर पॉइंट्स आपको देख रहे हैं ये एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स हैं। तो इससे आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन सी थ्योरी हमको ज्यादा सेफ रीजन दे रही है, कौन सी थ्योरी कम सेफ रीजन दे रही है, कौन सी थ्योरी कहाँ सुटेबल होगी, कौन सी थ्योरी ब्रिटल मटेरियल पर सुटेबल होगी, है ना, कौन सी थ्योरी कम बजट पर यूज हो सकती है, कौन सी थ्योरी कैलकुलेशन कॉम्प्लेक्स है, कौन सी थ्योरी कम लेस कॉम्प्लेक्स है, कौन सी लीनियर है, कौन सी नॉन लीनियर है। मतलब इससे ब्रॉड स्पेक्ट्रम आपको मिलता है। तो आज की क्लास में मेरा मेन पर्पस यही है कि आप गुडमैन, सोलडरवर्क और गर्वर, ये जो तीन थ्योरीज हैं, ये हम जब जब अप्लाई करते हैं, जब सिग्मा एम जीरो ना हो, सिग्मा ए भी जीरो ना हो, है ना। देखो, सिग्मा एम भी जीरो ना हो और सिग्मा ए भी जीरो ना हो। यदि सिग्मा एम जीरो हो गया तो फिर इन थ्योरीज की कोई जरूरत ही नहीं है, फिर तो अभी तक जो हमने पढ़ा था रिवर्स बेंडिंग का केस, फिर तो उन्हीं थ्योरीज से काम चल जाएगा, ठीक है। ये कुछ नई थ्योरीज हैं विच आर यूजफुल व्हेन कंपोनेंट इज सब्जेक्टेड टू फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेसेस, मींस बोथ द कंपोनेंट्स मीन स्ट्रेस एंड द एम्पलीट्यूड स्ट्रेस बोथ आर एग्जिस्टिंग, क्लियर। तो ये मैंने आपको हल्का सा एक आइडिया दिया है, बाकी टाइम अब हो चुका है, है ना। नेक्स्ट क्लास में, कल की क्लास में हम इन थ्योरीज पर न्यूमेरिकल्स करेंगे, है ना, वी विल डू न्यूमेरिकल्स। अब यदि आपकी कोई डाउट है तो प्लीज पूछ लीजिए, मैं इसको शेयर कर रहा हूँ।